Can you believe it? We just named a waterfall after our dog Fifi and Google approved it. Last year हम फीफी के साथ कोठी एक्सप्लोर कर रहे थे and we accidentally came across this absolute gem of a place. We're going there, which is quite far. कुछ लोकल्स को पूछा कि यहाँ कोई जाता है क्या? उन्होंने बोला बस शेपर्ड्स जाते हैं। वो ब्रिज टूट तो नहीं है? ये लगे हैं लोहे की स्पोर्ट्स में, लोहे के पोल डाले हैं, उसके ऊपर डाले हैं लकड़। Which meant we have to go there too. और क्या? ब्रिज क्रॉस किया, मॉडरेट सा हाइक किया एंड सीधा पहुंच गए वाटरफॉल के गोदी में। बट अभी आती है द क्रेजी पार्ट। ये लोकेशन एंड वाटरफॉल गूगल मैप्स में था ही नहीं। एंड सो वी हैड टू डू द मोस्ट अमेजिंग थिंग वी डिड दिस ईयर। वी एडेड द लोकेशन एंड नेम्ड इट Phiphi's Fall. Now every future adventurer will know that Fifi the dog discovered this hidden paradise first. How cool is that?